So we were discussing about the P block elements of the group 13, where we discussed about the structure of boron halides. So मैंने acidic strength आपको बताई थी, okay? So expected order of acidic strength was that BF3 it is more acidic as compared to the rest members, okay? But in general अगर हम बात करें the actual order that is reverse. तो रिवर्स ऑर्डर जो है दैट इज द एक्चुअल ऑर्डर ऑफ द एसिडिक स्ट्रेंथ ऑफ द बोरोन हैलाइड्स. व्हाई? द रीजन वाज बैक बॉन्डिंग, वेयर वी सी द पी पाई बैक बॉन्डिंग बिटवीन द बोरोन एंड द फ्लोरीन. ओके, सो बोरोन और फ्लोरीन के केस में हमने क्या देखा है कि यहाँ पर जो हैलोजन है फ्लोरीन, ओके, दैट इज इजीली गिविंग इट्स इलेक्ट्रॉन टू द बोरोन. And in this way, the boron it is no longer electron deficient now. अब boron जो है वो electron deficient नहीं रहा, तो that's why its acidic strength it decreases. तो Lewis acid का जो character है उसका show करने का वो tendency जो है वो कम हो जाती है. Moreover, since there is pi bond formation, ठीक है, since there is pi bond formation, initially it was single bond. तो single bond से जब आप pi bonds में चले जाते हो, whenever there is pi bond formation, so the bond length it also decreases. So in this case the question can be asked to you that the bond length in case of BF3, the BX distance is shorter in case of BX3. Okay, so the reason is p pi bonding that is present in the BX3 molecule. So yahan par wo aapse question pooch sakte hain, in the exam the question can be asked to you that why the BX bond length it becomes shorter. So it becomes shorter due to the formation of a pi bond. Okay, the bond length it decreases. Now coming to the next members, so if I talk about the aluminium, you know aluminium it exists as AlCl3 molecule. Okay, you know this thing, aluminium it can exist as AlCl3 molecule. Okay, but this structure it also exists in the dimeric form. ये डाइमर की फॉर्म में एग्जिस्ट करता है AlCl3 का स्ट्रक्चर. सो द डाइमेरिक फॉर्म इट कैन बी सीन लाइक दिस, Al2Cl6 की फॉर्म में ये जो डाइमेरिक फॉर्म है दैट विल बी एग्जिस्टेड Al2C6. ओके, तो वी कैन अज्यूम द सेम स्ट्रक्चर लाइक दिस कि यहां पर जो ब्रिजिंग क्लोरीन एटम्स हैं दे विल बी प्रेजेंट. ओके, so the structure it appears like this, sorry, and in this way here. So yahan par again kyunki chlorine ke paas lone pair of electrons hain, okay, wake valence electrons hain, extra electrons hain, it can easily donate that to the aluminium that is having the empty orbitals. To ye aluminium ke empty orbitals mein easily jo hai wo electrons de sakte hain. While in case of BCl3 jo hai wo aisa dimeric structure nahi form karta hai, ये डाइमर की फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता है. व्हाई? क्योंकि बोरोन का यहाँ पर साइज जो है वो छोटा है, एल्यूमिनियम का साइज बड़ा है. एल्यूमिनियम का साइज बड़ा होने के कारण वो लार्ज साइज क्लोरीन को इजीली अकोमोडेट कर लेता है. बट हियर द BCl3 में जो बोरोन है इट इज हैविंग स्मॉल साइज, सो इट कांट अकोमोडेट द लार्ज साइज क्लोरीन एटम्स. ओके, बट दिस स्ट्रक्चर but this structure of AlCl3, when you dissolve the structure in the water or as soon as the dimeric form it is put in the water, theek hai, to yahan par jo water molecules hain wo kya kar lete hain, isko hydrate kar dete hain. So AlCl3 when it is dissolved in water, so here instead of chlorine molecules here you will be getting the 6 water molecules attached with this, ठीक है? तो यहाँ से जो क्लोरीन है 6 वो बाहर निकल जाते हैं. सो इन दिस वे दिस डायमेरिक स्ट्रक्चर इट रप्चर्स और इट डिसअपीयर्स, ठीक है? तो डायमेरिक स्ट्रक्चर को जब आप पानी में डालोगे तो फिर वो डायमेरिक स्ट्रक्चर नहीं रहता है. वाई? बिकॉज द वॉटर मॉलिक्यूल्स दे गेट अटैच टू दिस स्ट्रक्चर. सिमिलरली इन केस ऑफ इफ यू टॉक अबाउट द गैलियम डाइक्लोराइड, जो गैलियम की फैमिली है दैट ऑल्सो फॉर्म्स डाइक्लोराइड, राइट? The gallium, the boron, indium, they also form dihalides. So dihalides जो है वो कैसे form करते हैं? In the form of B2H4.
where here two beryllium, the two boron atoms along with four hydrogens, they are present. Same structure is shown by the gallium and indium also. ओके बट इंडियम के केस में और गैलियम के केस में यू नो नीचे आते आते जो गैलियम है उसकी प्लस वन की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो ज्यादा हो जाती है स्टेबल. सो इन दिस केस द गैलियम डायहेलाइड स्ट्रक्चर्स, इन दिस केस द गैलियम डायहेलाइड स्ट्रक्चर्स दे कैन बी शोन लाइक दिस. तो यहाँ पर जी ए पॉजिटिव एंड हेयर यू विल बी गेटिंग जी ए सी एल फोर नेगेटिव. ओके सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ गैलियम डायहेलाइड दैट यू सी. जस्ट अ मिनट बेटा. ओके सो डायहेलाइड का स्ट्रक्चर जो है वो गैलियम का ऐसा नजर आता है, वेयर यू कैन सी हेयर द गैलियम इज इन प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट एंड हेयर द गैलियम इज इन प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट. ठीक है तो गैलियम का ये स्ट्रक्चर है, इसमें ये दोनों ऑक्सीडेशन स्टेट्स जो है वो शो करता है, प्लस वन की भी और प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट भी जो है वो शो करता है. ओके नॉट हाइड्राइड हेयर एक्स हैलाइड्स है ना ये, नॉट हाइड्राइड्स. ओके तो ये स्ट्रक्चर होगा इनका. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट फॉर्म, द नेक्स्ट इज अबाउट द रिएक्शन विद द हाइड्रोजन. सो ये जो ऑक्साइड्स हैं, ठीक है ये मेटल के ऑक्साइड्स जो हैं, व्हेन दे विल बी रिएक्टिंग विद वाटर सो दे विल बी गिविंग यू हाइड्रोक्साइड्स. जैसे आप एल्यूमिनियम के हाइड्रोक्साइड्स लिखते हो, एल्यूमिनियम ऑक्साइड Al2O3 को जब आप पानी में डालोगे इट इज गोइंग टू गिव यू AlOH थ्राइस. ओके सो इन दिस वे द हाइड्रोक्साइड्स ऑफ दीज मेटल्स दे कैन बी फॉर्म्ड वेरी वेरी इजीली. Okay, so with this the boron family is complete. Now again anomalous behavior of boron, क्यों behave करता है? Again the reasons are same, small size है, high ionization energy है, d electrons नहीं है, ठीक है, polarizing power ज़्यादा है. So all these characteristics they make boron anomalous from the other members of the family. And अगर आपने distinctively features देखने हैं तो जो आपका boron है वो non-metal है, बताया ना अभी मैंने, ठीक है कि जो बोरोन है वो हमारा नॉन मेटालिक की तरह बिहेव करता है बट जो बाकी मेंबर्स हैं दे ऑल शो द मेटालिक कैरेक्टर. तो यहाँ से आपकी डिफरेंशिएशन आ जाती है, राइट. बोरोन जो है वो दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, क्रिस्टलाइन एंड अमॉर्फस फॉर्म्स ऑफ बोरोन, बट बाकी जो है वो एलोट्रॉफी नहीं शो करते हैं. बोरोन के कंपाउंड जो है वो कोवलेंट है, रीजन बींग पोलराइजेशन पावर ज्यादा है, बट बाकी के जो कंपाउंड है वो आइनिक है. वे आर द एल्यूमिनियम इट बिहेव डिफरेंट, एल्यूमिनियम के वैसे जो है वो कोवलेंट है बट जब आप उसको पानी में डालोगे तो डेट विल बी आयनिक. ओके नेक्स्ट बोरोन जो है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है व्हाइल द रेस्ट मेंबर्स दे कैन आल्सो शो द प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट. तो नीचे आते आते प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट की जो स्टेबिलिटी है वो ज्यादा हो जाती है. बोरोन जो है वो फोर से ज्यादा जो है अपने कोवेलेंसी नहीं शो कर सकता. ओके तो बोरोन जो है वो मैक्सिमम फोर तक अपनी कोवेलेंसी शो कर सकता है एंड इट कैन फॉर्म बी एच फोर नेगेटिव आयन, बट जो बाकी मेंबर्स हैं दे कैन शो देयर मैक्सिमम कोवेलेंसी. क्यों? द रीजन बीइंग हेयर इज वेकेंट डी ऑर्बिटल्स. ओके राइट बेटा. नेक्स्ट बोरोन एंड एल्यूमिनियम में से बोरोन और एल्यूमिनियम दोनों जो है वो इनर्ट पेयर इफेक्ट जो है वो शो करते हैं, नहीं शो करते हैं, while the rest members of the family they show inert pair effect. So this is all about the anomalous behavior of the boron family. Now we will be discussing in detail about the carbon family. ठीक है तो अब हमारे पास next family आती है carbon family. तो again same चीजें हैं सारी. Okay, I'll be not repeating those things again and again. क्यों? क्योंकि जो आप बोरोन फैमिली में पढ़ के आए हो इनर्ट पेयर इफेक्ट है, सेम यहाँ पर भी ऑपरेट होगा. तो पहले हम मेंबर्स देख लेते हैं फॉर द ग्रुप 14. ग्रुप 13 के बाद अब हम ग्रुप 14 पे आए हैं वेयर वी विल बी टॉकिंग अबाउट द कार्बन फैमिली नाउ. सो दैट इज कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम टिन लेड. ओके दीज आर द मेंबर्स ऑफ द फैमिली. दे आर हैविंग एटॉमिक नंबर कार्बन का आपको पता है 6.
then that is having 14. So 14 mein agar aap 8 add karoge, 18 add karoge, you will be getting 32. Okay, then again you will be adding 32, you will be getting 50. 18 add karke, aur yahan par jab aap 18 add 32 add karoge, you will be getting 82. Okay, so these are the atomic numbers of these families. And if we talk about their noble gas configuration again, so carbon ki dekh lete hain, 1s2, 2s2. So that will be 2p2, yani ki aage noble gas configuration ho gayi ye wali. That is helium, then 2s2, 2p2. Okay, so in the same way, the rest members, they will be showing helium ke baad neon. So sabki same ho jayegi. 3s2, bp2. Okay, clear beta. When we move to the next member, argon. Here we'll be having the D's option. Argon ke baad, krypton ke baad, aapki aa jayegi 4d10, 5s2, 5p. And the last is xenon, where we will be involving the 14 orbitals of F. Theek hai? So 4f14 aayega, saath mein 5d ke aayenge. That will be 10, then 6s2, 6p. तो सेम है सारा, जैसे आपने बोरोन फैमिली के लिखा है वैसे ही यहाँ पर कार्बन फैमिली के लिए भी सेम कॉन्फ़िगरेशन है. ओके, नाउ वी विल बी मूविंग टू देयर प्रॉपर्टीज. तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में इफ वी टॉक अबाउट देयर एटॉमिक रेडियाई अगेन, क्योंकि ये मेंबर्स जो हैं, अब अगेन कंपैरिजन का फैक्टर आ जाता है ग्रुप 13 और ग्रुप 14 के बीच में. तो ग्रुप 13 के कंपैरेटिव ग्रुप 14 वाले जो है वो, उनका साइज ज्यादा छोटा होगा. हाँ जी, रीजन बींग वी आर मूविंग अलॉन्ग द पीरियड, और आपको पता है अलॉन्ग द पीरियड साइड छोटा हो जाएगा. वाई द न्यूक्लियर चार्ज विल बी इंक्रीजिंग. सो ग्रुप 14 दे आर हैविंग एक्चुअली लेस एटॉमिक रेडियाई एज कम्पेयर टू द ग्रुप 13 मेंबर्स. ओके, एंड फर्दर जब आप नीचे जाओगे तो देयर विल बी द पुअर शील्डिंग ऑफ द एफ एंड द डी ऑर्बिटल्स ऑल्सो. ओके, हाँ जी, क्लियर है बेटा. सो इस कंटेक्स्ट में अगर हम कार्बन और सिलिकन की बात करें, तो आप 10th चैप्टर में, 10th क्लास में आप कार्बन एंड इट्स कंपाउंड का पूरा चैप्टर पढ़ के आए हो, जिसमें आप ये स्टडी करके आए हो कि कार्बन जो है वो आयनिक बॉन्ड फॉर्म नहीं करता है. इट रादर गोज फॉर द कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन. ओके, सो क्योंकि साइज और ज्यादा छोटा हो जाता है, तो इलेक्ट्रॉन देने की जो टेंडेंसी है वो कम हो जाती है. वाई? बिकॉज द इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर इट इंक्रीजेस. तो कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो बढ़ रही है. अब आप देख सकते हो कि हम इस तरफ जा रहे हैं, वेयर वी आर हैविंग कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन एंड फ्लोरीन. और आपको पता है ये तीन मेंबर्स मैक्सिमम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी रखते हैं. ओके, इन द सिमिलर वे द कार्बन इट इज ऑल्सो शोइंग इट्स इलेक्ट्रोनेगेटिव कैरेक्टर. सो दैट्स वाई इट बिहेव्स एज अ कोवेलेंट स्ट्रक्चर. तो कैटाइन्स, आयनिक कैटाइन्स नहीं बनाते हैं ये, कोवेलेंट कंपाउंड बनाते हैं. ओके, हाँ जी, while the rest members they will be involved in the ionic compound formation. So this is atomic radii. Next, coming to the ionization enthalpies, as I have already told you ki jaise jaise aap along the period jaoge to size yahan par kam ho raha hai, electron ka loss jo hai that will be very very difficult. Okay, since the effective nuclear charge it increases for the group 14 members. But again there are two types of trends here. There is sharp decrease in the ionization values from carbon to silicon. जब आप कार्बन से सिलिकॉन नीचे जा रहे हो तो जो आयनाइजेशन एनर्जी वैल्यू है वो कम हो रही है. हाँ जी, क्यों कम हो रही है बेटा? कार्बन का अगेन साइज छोटा है, इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर ज्यादा है, ठीक है, तो दैट इज नॉट गोइंग टू इजिली लूज दैट इलेक्ट्रॉन. बट वेन यू कम डाउन, वेन यू मूव डाउन टू द सिलिकॉन, सिलिकॉन का साइज जो है वो कार्बन के कंपेरेटिव ज्यादा हो जाता है, तो इलेक्ट्रॉन का लॉस जो है वो ईजी हो जाता है. देन सेकेंड एक्सेप्शन, जो आप पीछे भी पढ़ के आए हो, जहां पर मैंने इनर्ट पेयर इफेक्ट इंट्रोड्यूस किया था. ओके, सो आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है वो लेड की इट इज एक्सपेक्टेड टू बी लेस, कम होनी चाहिए थी, बट एक्चुअली ये टिन से भी ज्यादा है. तो द रीजन इज सेम फॉर द एफ एंड द डी इलेक्ट्रॉन्स, दैट विल बी शोइंग द पुअर शील्डिंग इफेक्ट. तो पुअर शील्डिंग होने के कारण ये जो इंटरवेनिंग एफ और डी इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इफेक्टिवली शील्ड नहीं कर पा रहे हैं, जिसके कारण जो इलेक्ट्रॉन का लॉस है वो ईजी नहीं हो रहा है. ओके, नेक्स्ट कमिंग टू द मेटालिक कैरेक्टर, वेदर दे आर मेटल्स और वेदर दे आर नॉन मेटल्स. ओके,
इलेक्ट्रो पॉजिटिव है कि नहीं है. तो एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि जो कार्बन है डेट इज नॉट गोइंग टू शो इट्स इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर, क्योंकि जैसे जैसे आप अलॉन्ग द पीरियड मूव कर रहे हो इलेक्ट्रो नेगेटिव करेक्टर बढ़ रहा है एंड इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर इट कीप्स ऑन डिक्रीजिंग. ओके, बट जैसे जैसे आप नीचे जाओगे व्हेन यू मूव डाउन द ग्रुप सो मेटैलिक करेक्टर और इलेक्ट्रो पॉजिटिव करेक्टर इट विल इंक्रीज. क्यों? क्योंकि साइज बढ़ रहा है, साइज बढ़ रहा है तो टेंडेंसी टू गिव द इलेक्ट्रॉन्स इट विल इंक्रीज. सो ओके, एम आई ऑडिबल नाउ? हाँ जी बेटा, एम आई ऑडिबल? ओके, सो वी वर ऑन द मेटैलिक कैरेक्टर और इलेक्ट्रो पॉजिटिव कैरेक्टर. सो एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि इलेक्ट्रो पॉजिटिव कैरेक्टर जो है वो नीचे की तरफ जाता जाएगा. ठीक है, इट विल इंक्रीज ऑन व्हेन यू मूव डाउन द ग्रुप. व्हाई? बिकॉज हेयर द साइज इट विल कीप ऑन इंक्रीजिंग, बट कार्बन जो है उसका साइज छोटा है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो उसकी ज्यादा है. ओके, राइट. बट रेस्ट मेंबर्स भी जो हैं, अगर आप देखो बाकी मेंबर से, ग्रुप 13 के मेंबर से, तो वो इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा हैं. ओके, व्हाट आई एम सेइंग इज इफ वी कंपेयर ग्रुप 13 एंड ग्रुप 14 मेंबर्स, तो ग्रुप 14 के जो मेंबर्स हैं वो नीचे जाते जाते इलेक्ट्रोनेगेटिव ज्यादा करेक्टर जो है उनका शो करते हैं, क्योंकि अब ये मेंबर्स जो हैं वो इलेक्ट्रोनेगेटिव बनना शुरू कर रहे हैं फ्रॉम द ग्रुप 14, 15, 16. तो आपको पता ही है मैक्सिमम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी शो करते हैं. ओके, कमिंग टू देयर स्ट्रक्चर, देयर डेंसिटी. यू नो कार्बन इट कैन बेसिकली शो एलोट्रॉपिक फॉर्म्स ऑफ ग्रेफाइट, डायमंड. ओके, सो डिफरेंट टाइप्स ऑफ द स्ट्रक्चर्स आर देयर एंड कॉरेस्पॉन्डिंग इट विल डिपेंड ऑन देयर एलोट्रॉपिक फॉर्म वेदर दे आर लाइटर और डेंसर. जैसे हम कार्बन की बात करें डायमंड और ग्रेफाइट में से, जो डायमंड स्ट्रक्चर है वो ज्यादा कॉम्पैक्ट है, पैक्ड है, तो उसकी डेंसिटी ज्यादा है, मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा है. ग्रेफाइट का मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाता है. सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन द पैकिंग सिंस दे आर इन्वॉल्व इन द एलोट्रॉफिक फॉर्म. ठीक है, तो दैट विल डिपेंड ऑन देयर पैकिंग अरेंजमेंट, द डेंसिटी एंड द मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स. ओके, कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट इज फॉर द कार्बन फैमिली, दैट इज कैटिनेशन. तो कार्बन फैमिली के लिए जो नेक्स्ट पॉइंट है दैट इज द कैटिनेशन पॉइंट, एंड यू हैव डिस्कस दिस थिंग इन योर 10th क्लास. कैटिनेशन द सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी ऑफ द एलिमेंट. ठीक है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो कार्बन कार्बन है वो अपने साथ क्या करते हैं, लिंक कर लेते हैं. ओके, एंड इन दिस वे दे कैन फॉर्म अ लॉन्ग चेन स्ट्रक्चर्स. स्ट्रेट चेन्स आ सकती हैं, हमारे पास ब्रांच्ड स्ट्रक्चर्स आते हैं. ओके, सो ये सारे स्ट्रक्चर्स अभी आप पढ़ के आए हो हाइड्रोकार्बन चैप्टर में, और वी कैन हैव द रिंग स्ट्रक्चर्स ऑल्सो. तो हम रिंग स्ट्रक्चर्स भी देख सकते हैं. सो दिस इज द कैटिनेशन प्रॉपर्टी ऑफ द कार्बन फैमिली. ओके, सो वेयर द मैग्नीट्यूड ऑफ द कैटिनेशन इज ग्रेटर फॉर द कार्बन एंड लेस फॉर द रेस्ट मेंबर, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, राइट. हाँ जी, क्लियर हो गया बेटा. नेक्स्ट, कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट, इट इज द मल्टीपल बॉन्ड फॉर्मेशन. अच्छा, अब कैटिनेशन की प्रॉपर्टी काम की होती है, पहले मुझे ये बताओ. हाँ जी, वाई द कैटिनेशन प्रॉपर्टी, इट डिक्रीजेस फ्रॉम द कार्बन. कार्बन की मैक्सिमम कैटिनेशन क्यों है? रीजन बीइंग स्मॉल साइज है सबसे पहले. तो अभी हमने पढ़ा है कि कार्बन का साइज जो है वो छोटा है. सो छोटा साइज होने के कारण जो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड्स हैं दे आर फॉर्म्ड एक्चुअली बिटवीन द कार्बन कार्बन मॉलिक्यूल्स. ओके, एंड सच टाइप ऑफ बॉन्ड्स, द कोवलेंट बॉन्ड, द स्ट्रॉन्ग कोवलेंट बॉन्ड, दे आर एक्चुअली नॉट फॉर्म्ड इन द अदर टाइप्स ऑफ द एलिमेंट्स, सिलिकॉन, जर्मेनियम में, क्योंकि उनका साइज बढ़ जाता है. ओके, सो विद द इंक्रीज इन द साइज द स्ट्रेंथ ऑफ द बॉन्ड इट एक्चुअली डिक्रीजेस. तो इतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड जो है वो नहीं फॉर्म होता है बाकियों के केस में जितना कार्बन जो है वो कर सकते हैं. ओके, सो द स्ट्रेंथ ऑफ दिस बॉन्ड फॉर्मेशन इट एक्चुअली डिक्रीजेस व्हेन वी आर मूविंग डाउन द ग्रुप, क्योंकि साइज भी बढ़ता जाएगा और जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है वो भी वीक होते जाएंगे. एंड दिस इज मैक्सिमम फॉर द कार्बन ड्यू टू इट्स स्मॉल साइज एंड ग्रेटर टेंडेंसी टू शो द मोर बॉन्ड फॉर्मेशन और स्ट्रॉन्ग बॉन्ड फॉर्मेशन. क्लियर? यस, नो? हाँ जी, एक बच्चा बस. ओके, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज
और द नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज बेसिकली द मल्टीपल बॉन्ड फॉर्मेशन. ये भी आप पढ़ के आए हो 10th स्टैंडर्ड में दैट द कार्बन फैमिली इट इज एक्चुअली इन्वॉल्व्ड इन द मल्टीपल बॉन्ड फॉर्मेशन वेयर द कार्बन कार्बन they can make double bond, they can form triple bond with the other carbon atoms, or there is double bond formation between the carbon and the oxygen molecules also. We can take the example. Similarly, we can take the example of the carbon and nitrogen. ठीक है, तो carbon और nitrogen के भी bond बनते हैं. Sulfur की भी आप example ले सकते हो यहाँ पर. So the carbon atom it actually forms a double and the triple bonded. ठीक है, विद द अदर एलिमेंट्स और विद द अदर कंपाउंड्स. सो इन दिस वे द कार्बन एटम इट इज इन्वॉल्व्ड इन द मल्टीपल बॉन्ड फॉर्मेशन और मल्टीपल बॉन्डिंग. नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन हियर एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रिगार्डिंग द स्ट्रक्चर. सो देयर आर टू कंपाउंड्स ऑफ नाइट्रोजन एंड कार्बन. एक में हम नाइट्रोजन और कार्बन की एग्जाम्पल ले रहे हैं और एक में हम नाइट्रोजन और सिलिकॉन के एक कॉम्प्लेक्स की एग्जाम्पल ले रहे हैं. ओके, सो इफ यू सी, अगर मैं यहाँ पर CH3 मिथाइल ग्रुप जो है वो रिप्लेस कर दूं हाइड्रोजन के साथ, तो यू कैन इजिली सी दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अमोनिया. देख सकते हो आप, दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ अमोनिया. ओके, बट हेयर इसकी नेमिंग क्या हो जाएगी. हेयर वी आर हैविंग 3 मिथाइल ग्रुप, सो इट विल बी ट्राई मिथाइल अमीन. NH3 ग्रुप्स हैं, ठीक है, तो इसका नाम क्या बन जाता है, ट्राई मिथाइल अमीन बन जाता है. एंड सिमिलरली ऑन द सेकेंड साइड अगेन देयर आर 3 सिलाइल ग्रुप्स, सो दैट इज ट्राई सिलाइल अमीन. ओके, सो देयर आर 3 सिलिकॉन के ग्रुप्स हैं, ठीक है, तो दैट इज ट्राई सिलाइल अमीन, राइट. सो वी विल बी स्टडिंग द बॉन्डिंग टाइप. सो वी विल बी स्टडिंग द बॉन्डिंग टाइप इन केस ऑफ बोथ द ट्राइमिथाइल अमीन एंड इन केस ऑफ ट्राई सिलाइल अमीन. अब इनकी बॉन्डिंग्स जो है वो कैसे डिफरेंट है. If I draw the structure for both of them, अगर मैं दोनों का structure draw करती हूँ, तो एक में carbon लगा हुआ है और एक में आप देख सकते हो there is a silicon. तो जो carbon वाला है methyl amine है, उसका structure कुछ ऐसा है and that is actually similar to the structure of amine. NH3 का ammonia के जैसा structure है ये. Okay, the structure it resembles with the structure of the ammonia that is having NH3 with one lone pair. So same structure है. यहाँ पर मैंने 3 hydrogen की जगह क्या लगा दिए हैं, methyl groups लगा दिए हैं. And you can clearly see here the hybridization type is sp3 hybridization of nitrogen is there. But if I replace the structure with the silyl one, अगर मैं यहाँ पर silyl के साथ ये structure जो है वो replace कर देती हूँ, तो सिलाइल के साथ आप देख सकते हो द स्ट्रक्चर विल बी प्लेनर, द स्ट्रक्चर विल बी लाइक दिस. ओके, वेयर आई एम हैविंग दिस 3 SiH3 ग्रुप्स. नाउ व्हाट कैन बी द रीजन फॉर दिस. यहां पर इसकी हाइब्रिडाइजेशन sp3 है, यहां पर sp2 हाइब्रिडाइजेशन है. And also the structure it changes from pyramidal. sp3 is pyramidal structure and sp2 is planar structure, trigonal planar. तो ये extreme change जो है वो structure में कैसे आया, how the pyramidal structure it actually changes into the planar structure. हाँ जी बेटा, what can be the reason according to you, anyone? एनीवन, क्या रीजन हो सकता है, आपको क्या रीजन लग रहा है यहाँ पे. वेरी गुड, दिलजीत इज सेइंग मल्टीपल बॉन्डिंग. तो मल्टीपल बॉन्डिंग का यहाँ पर केस है वेयर वी आर हैविंग द सिलिकॉन.
सिलिकॉन के पास 3d ऑर्बिटल्स हैं इफ यू सी, ठीक है, सिलिकॉन इज हैविंग एक्चुअली एम्प्टी 3d ऑर्बिटल्स, वेयर द नाइट्रोजन इज हैविंग द 2p ऑर्बिटल्स जिसमें उसका एक लोन पेयर पड़ा हुआ है. ओके, द नाइट्रोजन हेयर दैट इज हैविंग इट्स लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इन द 2p ऑर्बिटल दैट इज एक्चुअली यूज्ड विद द सिलिकॉन. तो सिलिकॉन के एम्प्टी d ऑर्बिटल्स हैं और यहाँ पर नाइट्रोजन का जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है दैट इज एक्चुअली इन्वॉल्व्ड इन द बॉन्ड फॉर्मेशन. ओके, तो ये d ऑर्बिटल्स हैं, ये p ऑर्बिटल्स हैं, तो यहां पर जो बॉन्ड बनता है दैट इज d पाई p पाई बॉन्ड. जैसे आप p पाई बॉन्ड पढ़ के आए हो ना कि दोनों के p ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व थे, यहाँ पर सिलिकॉन के हम डी ऑर्बिटल्स लेते हैं एंड सिमिलरली नाइट्रोजन के हम कौन से ऑर्बिटल्स लेते हैं, पी ऑर्बिटल्स लेते हैं. एंड इन दिस स्ट्रक्चर तो यहाँ पर जो नाइट्रोजन का लोन पेयर है दैट इज एक्चुअली इन्वॉल्व्ड इन फॉर्मिंग अ पाई बॉन्ड. तो ये जो डॉटेड स्ट्रक्चर्स आप देख सकते हो दे आर एक्चुअली द पाई बॉन्ड्स दैट आर फॉर्म्ड इन केस ऑफ द ट्राइसिलाइल अमीन. So due to this d pi p pi bonding that is present in the case of trisilyl amine structure, the structure it changes from pyramidal to the planar one. And the question can be asked to you. Question कैसे आ सकता है? एक तो इनके arrangements पे आ सकता है कि वो pyramidal है, वो planar है, या उसकी hybridization sp3 है, इसकी hybridization sp2 है, तो what can be the reason? Secondly, the question can be asked to you regarding their base. Why this trisilyl amine is a weaker base? Trisilyl amine जो है वो weaker base कैसे है, क्यों ये Lewis base की तरह काम नहीं कर सकता, whereas the structure of trimethyl amine it is acting as a strong base. Here the lone pair on the nitrogen in case of trimethyl amine is not shared. ठीक है, तो वो एज इट इज पड़ा हुआ है, दैट्स व्हाई इट्स डोनेटिंग टेंडेंसी इज मोर, तो वो लुईस बेस की तरह काम कर सकता है. बट हेयर द लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन दैट वाज प्रेजेंट ऑन द नाइट्रोजन एटम दैट इज इन्वॉल्व्ड इन द डी पाई पी पाई बॉन्डिंग विद द सिलिकॉन. सो दिस चेंजेस इट्स इट इनटू अ वीकर बेस एंड कॉरेस्पॉन्डिंग द स्ट्रक्चर इट चेंजेस टू द प्लेनर वन. हाँ जी, एनी डाउट बेटा? Any doubt in this one? तो अगेन ये ऐसे questions हैं इस family में, carbon की family में ये ऐसे questions आएंगे ही आएंगे आपको. जो मैंने halide वाला कराया है जिसमें आपने p pi bonding का पढ़ा है, ये d pi p pi bonding का है ये, ठीक है. So such type of questions they are important, right? हाँ जी, कोई doubt है किसी को तो आप पूछ सकते हो बेटा. You can see it and if you have any doubt you can ask. चलिए नेक्स्ट करें. सो कमिंग टू द नेक्स्ट पार्ट, तो यहां तक हमारी फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गई हैं ओवर. सो कमिंग टू द केमिकल प्रॉपर्टीज नाउ. So if I talk about the chemical properties of this carbon family, तो सबसे पहले बात करते हैं oxidation state की. You know their normal configuration is NS2NP2, यही है, ठीक है, general configuration है इनकी NS2NP2. That means they can show a maximum covalency or oxidation state of 4. क्योंकि s और p दोनों के electrons जब involve हो जाएंगे तो 4 की oxidation state show होती है. But you know जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट की जो टेंडेंसी है या स्टेबिलिटी है वो इंक्रीज हो जाएगी. व्हाई? बिकॉज ऑफ द इनर्ट पेयर इफेक्ट. तो एस ऑर्बिटल्स के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं दे विल नॉट टेक पार्ट इन द बॉन्ड फॉर्मेशन, दे विल रिलक्ट टू टेक पार्ट. ओके, सो इन दिस वे ओनली पी ऑर्बिटल्स विल बी इन्वॉल्व. तो प्लस फोर की बजाय प्लस टू की स्टेबिलिटी जो है वो ज्यादा हो जाती है. Now the question, why they are more stable, why the compounds of tin and lead SnCl2 and PbCl2 they are more easily formed as compared to SnCl4.
NPBCl4। तो ये वाले कंपाउंड्स जो हैं वो जल्दी क्यों बन जाते हैं, क्योंकि नीचे आते आते प्लस टू की जो ऑक्सीडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी है वो बढ़ जाती है एज कंपेयर टू दी प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट। ओके, एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन, PbCl2 जो है वो ज्यादा स्टेबल है एज कंपेयर टू SnCl2। Now, if I talk about the stability of these both, SnCl2 और PbCl2, इन दोनों की जब मैं स्टेबिलिटी की बात करूं तो इसमें वो कह रहे हैं कि जो PbCl2 है वो ज्यादा स्टेबल है, दैट मीन्स SnCl2 जो है वो PbCl2 से लेस स्टेबल है, अगेन ड्यू टू द इनर्ट पेयर इफेक्ट। ओके, एंड हेयर वी विल ऑल्सो काउंट द ग्रेटर मैग्नीट्यूड ऑफ इट। ठीक है, तो यहाँ पर जो इनर्ट पेयर इफेक्ट है वो ज्यादा स्ट्रांग है लेड के लिए, जो लेड में एस इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ज्यादा रिलक्ट कर रहे हैं एज कंपेयर टू इन द टिन। तो टिन के एस इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो ज्यादा रिलक्टेंस नहीं शो करते हैं, बट जो लेड के एस इलेक्ट्रॉन्स हैं दे आर एक्चुअली शोइंग मोर रिलक्टेंस टू टेक पार्ट इन द बॉन्ड फॉर्मेशन। इसीलिए PbCl2 जो है वो ज्यादा स्टेबल है, उसमें सिर्फ पी इन्वॉल्व हो रहे हैं। इज दिस क्लियर? हाँ जी बेटा, इज दिस क्लियर? ओके, नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज नेचर ऑफ कंपाउंड। अच्छा, अब ऑक्सीडेशन स्टेट्स इन्होंने शो कर दी है, नाउ दे आर रेडी टू गिव देयर टू इलेक्ट्रॉन्स और दे आर रेडी टू गिव देयर फोर इलेक्ट्रॉन्स। नाउ व्हाट टाइप ऑफ कंपाउंड दे विल बी फॉर्मिंग? सो एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट कार्बन एंड सिलिकॉन दे विल बी इन्वॉल्व्ड इन द कोवलेंट बॉन्ड फॉर्मेशन। ओके, सो रेस्ट वी विल कंटिन्यू टुमारो।